अभी कैसा लग रहा है आपको? हल्का ठीक लग रहा है? T8, T9, T11, T12, L1, L2, L3, L4, L5, S1, ये स्ट्रक्चर में इनको, ये देखिए यहाँ यहाँ दर्द आ रहा है, ये स्ट्रक्चर इनकी मिसलाइन है। अब इसको हम वापस ऊपर धकेलेंगे। पहले पैरों में था, अभी कमर में रुका हुआ है। कमर में कब ज़्यादा दर्द होता है? ये सुबह में, शाम में, रात में? चलता ही रहता है, मेरे तो रुकता ही नहीं। कंटिन्यू चलता रहता है दर्द। यहाँ से हम इनका जो पेन है ना, वो दोनों तरफ जा रहा है डिस्क में। आगे झुकेंगे मैम, आगे झुक जाएंगे, पीछे वापस आएंगे। ये देखिए मेरा राइट थंब मूव कर रहा है, आगे झुकेंगे, पीछे वापस आएंगे, पीछे की तरफ झुकेंगे। ये देखिए ये वाला ज़्यादा इन जा रहा है और ये यहाँ बाहर है, तो ये स्ट्रक्चर इनका इस तरह घूम गया है। इससे इनको L5, S1 में पेन है, L3, L4 में है, L1, L2 में है। उसके साथ में यहाँ पे इनको T11 और T12 के साथ में यहाँ जो है थोरैकिक में इनको T9 और ये यहाँ पे T8, T9, T11, T12, L1, L2, L3, L4, L5, S1, ये स्ट्रक्चर में इनको, ये देखिए यहाँ यहाँ दर्द आ रहा है, ये स्ट्रक्चर इनकी मिसलाइन है। ये देखिए यहाँ से ये दर्द है, C3, C4। हल्का छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, कौन ही नीचे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, और पास पास लाइए, खोलेंगे दोनों पैर बाहर, बाहर खोलेंगे, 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 सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। यहाँ से देखिए ये जो वर्टिब्रा था ये इनका इधर शिफ्ट हो रहा है और ये ऊपर है, ये नीचे है, तभी हम इसको ऊपर धकेलेंगे और इसको नीचे की तरफ खींचेंगे। ये यहाँ से इसको सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये जो है यहाँ पे, अब इसको हम वापस ऊपर धकेलेंगे यहाँ से, ये वाला, ये हम ऑफिसर को लिफ्ट करेंगे, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, वन एक बार और, इसको खोलेंगे, यस, हिप यहाँ से डाउन है और यहाँ ऊंचा आ गया है, ठीक है, इनका ये स्ट्रक्चर इधर घूम गया है, तो अभी हम इसको यहाँ से लिफ्ट कर लेते हैं, ढीला छोड़ेंगे मैम, हल्का, फ्री फ्री, एक बार और, यस, अभी बराबर है, यस, यस। देखिए अभी हम स्ट्रक्चर को वापस चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पे अभी ये फ्लक्चुएशन कम हुआ है हमारा, ये वाला फ्लक्चुएशन भी कम है और ये भी फ्लक्चुएट नहीं कर रहा है। वर्टिब्रास हमारे सेट हुए हैं। यहाँ देखते हैं हम, ये देखिए सर्वाइकल में भी बेटर है, थोड़ा सा सर्वाइकल में C2 C3 में डेविएशन है, इसको हम करेक्ट करते हैं। छोड़ेंगे, हल्का छोड़ेंगे,
कंधा रिलैक्स, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, हल्का हल्का फ्री, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये वाला हाथ देंगे, सांस लेंगे, ये वाला हाथ कर लेंगे, हल्का सांस लेंगे, सांस लेंगे, छोड़, ये हाथ को यहाँ रखेंगे ऐसा, एल्बो को पीछे धकेलेंगे, पीछे पुश करेंगे, कोहनी पीछे, पीछे धक्का दीजिए, कोहनी का दीजिए, यस, ये वाला लाइए, कोहनी का पीछे धक्का, पीछे धक्का दीजिए, यस, ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस फ्री, चलिए खड़े होंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल फ्री, बस 2 मिनट, इसको नीचे दबाएंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, अभी कैसा लग रहा है आपको? हल्का ठीक लग रहा है? बैठ के चेक करिए इसमें। पहले से पहले से कम। ठीक है। एक्सरसाइजेस समझ लीजिए।